Hello students, a very fresh and beautiful morning to all of you. I hope you all are in good health and taking great care of yourself. Welcome back to our English class. In the previous class, students, we completed our chapter number 2, that is the way to school. We were done with the exercises, right? I have already explained you all the exercises which are there in the textbook and also the question answers for which I have sent the PDF. In the PDF, I have already sent you the exercises which are there in the textbook also. So please do complete your homework in textbook and notebook according to the instructions given in the PDF. Okay, now today we are going to move ahead with the next topic, that is Make Room for Elephants. It's a poem written by Ruskin Bond. So this poem is in your English textbook, that is Communicate in English, page number 26. So students, please open your textbook as we are going to recite this poem, and I would request you to recite this poem along with me. So let's start to recite the poem. I know the world is a crowded place and elephants do take up space, but if it makes a difference, Lord, I would gladly share my room and board. A baby elephant would do, but if he brings his mother too. There is Dad's garage, he wouldn't mind. To elephants he is more than kind. But I wonder what our mom would say if the elephant's father come to stay. So students, I request you to recite this poem again so that you can have a little bit of idea that what the poem is all about, right? Well, this poem, Make Room for Elephants. In this poem, the poet Ruskin Bond talks about a child who is ready to keep a baby elephant along with him in his house if the place is crowded. That means our earth, or you can say our world, is crowded with people, right? You can see people everywhere. So the child offers his room and says, if it does make a difference, then I would allow the elephant to stay in my house, although it takes up a lot of space, right? Abhi jaise world mein to bahut sare log hai, it is crowded. But elephants also need lots of space. But agar koi difference hota hai, agar wo hamare ghar mein rehte hai, aur agar usse koi farak padta hai duniya mein, right? Ki public jo hai ya duniya ki jo space hai, wo kam nahi pad rahi hai, then I would gladly share my room and board. And he says ki agar chota sa baby elephant hoga, then it would be fine. Kyunki usko thodi kam space chahiye hogi. बट मान लो अगर उसका उसकी मम्मी को लेकर आता है, नाउ इट इज़ अ बेबी एलिफेंट, सो ऑब्वियसली इट इज़ नॉट गोइंग टू रोम अराउंड अलोन, सो इट माइट कम अलोंग विथ हिज मदर. तो अगर उसकी मम्मी आती है, देन वी वुड ऑफर हिज मदर टू स्टे इन द डैड्स गैराज. डैड का जो गैराज है उसके अंदर हम उसको रख लेंगे. बट अगर उसके फादर आ जाते हैं तो मुझे मालूम नहीं कि मेरी मम्मी क्या कहेगी. द चाइल्ड इज सेइंग कि उसकी मम्मी क्या कहेगी. ही और शी डजंट नो अबाउट इट, कि अगर उसके फादर भी आ जाता है रहने तो हम उसको कहाँ रखेंगे और मम्मी उसके लिए क्या कहेगी. ओके, सो दैट इज़ द समरी ऑफ दिस पोएम. इट इज़ टॉकिंग अबाउट अ चाइल्ड हु इज़ वेरी इनोसेंट एंड ही इज़ रेडी टू शेयर एवरीथिंग, जस्ट लाइक अ पर्सन और अ चाइल्ड shares his thing with his friend, right? जैसे ही एक आदमी जो है वो अपनी चीज़ें, या फिर एक बच्चा जो होता है वो अपनी चीज़ें अपने फ्रेंड के साथ शेयर करता है, वैसे ही यहाँ पे चाइल्ड का जो इनोसेंस है वो देखने को मिलता है कि वो अपनी चीज़ें या अपनी स्पेस जो है वो भी एक एलिफेंट के साथ शेयर करने को रेडी हो गया है, राइट? सो दैट इज़ हाउ फ्रेंडशिप इज़, कि अगर आप किसी चीज़ के साथ किसी के साथ फ्रेंडशिप करते हो, then you don't think about the things that this is mine and this is her or this is his, right? It belongs to both of them.
अगर फ्रेंड्स है तो हम चीज़ें शेयर करते हैं, वैसे ही यहाँ पे जो बच्चा है वो भी अपने इनोसेंस में बात कर रहा है कि वो अपनी सारी चीज़ें एलिफेंट के साथ शेयर कर सकता है. सो नाउ स्टूडेंट्स वी आर गोइंग टू गो अहेड विद द पोएम एंड आई वुड एक्सप्लेन यू लाइन वाइज. सो लेट्स स्टार्ट. आई नो द वर्ल्ड इज़ अ क्राउडेड प्लेस. दैट मीन्स द वर्ल्ड इज़ क्राउडेड विद पीपल, एनिमल्स एंड ट्रांसपोर्टेशन, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, राइट. बहुत सारी चीज़ें हैं, बिल्डिंग्स है और कितनी सारी चीज़ें हैं, राइट. सो इट इज़ क्राउडेड विद सो मैनी थिंग्स. द वर्ल्ड इज़ क्राउडेड विद नॉट ओनली पीपल बट ऑल्सो विद एनिमल्स एंड ऑल्सो अदर थिंग्स विच आर नॉन लिविंग, है ना. बहुत सारी चीज़ें जिसकी वजह से जो वर्ल्ड है वो पूरा क्राउडेड प्लेस बन गया है, बिकॉज इट इज़ फिल्ड विद सो मैनी थिंग्स एंड सो मैनी पीपल. एंड एलिफेंट्स डू टेक अप स्पेस. और एलिफेंट्स जो होते हैं उसको तो बहुत जगह चाहिए होती है, राइट. इट डू टेक्स अप लॉट ऑफ स्पेस. वाई? बिकॉज दे आर ह्यूज, राइट. आपको मालूम है कि एलिफेंट जो है वो लैंड पर रहने वाला सबसे बड़ा एनिमल है, राइट. एलिफेंट इज़ द ह्यूज और इज़ द बिगेस्ट एनिमल ऑन द लैंड. इट इज़ कंसिडर्ड टू बी द बिगेस्ट और द लार्जेस्ट, आई वुड से नॉट बिगेस्ट, लार्जेस्ट एनिमल इन द वर्ल्ड ऑन द लैंड. ओके. सो एलिफेंट्स को भी बहुत जगह चाहिए होती है, राइट. लेकिन अगर मान लो उसमें से कुछ एलिफेंट को हम, वो जो बच्चा है वो अपने घर में रख लेता है, तो क्या होगा, ये जो क्राउडेड प्लेस है उसमें से थोड़ी स्पेस फ्री हो जाएगी. क्यों फ्री हो जाएगी? क्योंकि वो जो बेबी एलिफेंट है जो स्पेस ले रहा था बाहर वर्ल्ड के अंदर, वो अभी मेरे घर में रह रहा है. ओके, दैट इज़ द थिंकिंग ऑफ दिस चाइल्ड. ओके, द चाइल्ड थिंक्स लाइक दैट. व्हाट डज ही से? बट इफ़ इट मेक्स अ डिफरेंस लॉर्ड, आई वुड ग्लैडली शेयर माई रूम एंड बोर्ड. मतलब अगर कोई डिफरेंस होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर एक बेबी एलिफेंट को हम अपने घर में रखते हैं तो उतनी स्पेस जो है वो वर्ल्ड में बच जाएगी, है ना, वो खाली हो जाएगी. सो ही सेज कि अगर कोई डिफरेंस होता है वर्ल्ड के अंदर, ये जो क्राउड है वो अगर कम हो सकता है अगर मैं एलिफेंट को अपने घर में रखूँ तो वो क्या बोलता है, आई वुड ग्लैडली. ग्लैडली मीन्स हैप्पीली. ग्लैडली का मतलब क्या होता है? हैप्पीली. आई वुड ग्लैडली शेयर माई रूम एंड बोर्ड. ही इज़ रेडी टू शेयर एवरी थिंग. ठीक है, अपना खाना, अपने टॉयज, अपना रूम, अपना बेड. द बॉय और द गर्ल, हु एवर इट इज, द चाइल्ड इज़ रेडी टू शेयर एवरी थिंग विद द एलिफेंट इफ इट मेक्स अ डिफरेंस, या फिर इफ द वर्ल्ड बिकम्स लेस क्राउडेड, राइट. If the world becomes less crowded, अगर हम एक elephant को अपने घर में रखते हैं तो, ठीक है, तो वो child जो है वो ready है अपने घर को या अपने room को share करने के लिए. Now what does the child says that a baby elephant would do? He is ready to keep a baby elephant. मतलब उसको बड़ा वाला elephant नहीं रखना है, उसको जो baby होता है वो रखना है, क्योंकि जो baby elephant होगा वो थोड़ी कम स्पेस लेगा, है ना. बट इफ़ ही ब्रिंग्स हिज मदर टू, वॉट इफ द बेबी एलिफेंट डजेंट कम अलोन. अगर वो अकेला नहीं आया, वो बेबी है ना इसलिए, तो और अगर वो अपनी मम्मी को साथ में लाया तो, वॉट इफ ही ब्रिंग्स हिज मदर टू, देर इज डैड्स गैराज. सो वो उसके लिए भी उसने बंदोबस्त कर लिया है. ही हैज़ केप्ट अ स्पेयर रूम, और वो स्पेयर रूम वो जो मदर आएगी बेबी एलिफेंट की, उसको बोलेगा कि यू नीड टू स्टे इन द गैराज. ओके, बिकॉज जो फादर है उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ही वुडेंट माइंड, ही इज़ ओके विथ इट. वो अपना जो एक्स्ट्रा स्पेस है गैराज का, द डैड वुड अलाउ द मदर एलिफेंट टू स्टे ओवर देयर. ठीक है, जो बेबी एलिफेंट है उसकी मदर को वहाँ पे रहने देंगे. टू एलिफेंट ही इज़ मोर देन काइंड. सो उसके जो फादर है वो काफ़ी काइंड है, ही इज़ वेरी काइंड एंड जेनरस पर्सन. And I think he might be loving animals. उसको animals बहुत पसंद होंगी, ये जो child है उसके father को, इसीलिए वो ऐसा कहते हैं कि my father would be more than generous or he would be very kind. और वो अपना जो garage है वो space baby elephant की mother को दे देंगे वहाँ पर रहने के लिए. Okay? But I wonder what a mom would say if the elephant's father come to stay.
सो द बॉय इज वंडरिंग, वंडर करना मतलब टू थिंक, ही इज थिंकिंग वॉट अवर मम वुड से, मतलब उसकी मम्मी क्या कहेगी, वेन शी वुड सी कि यहाँ पे तो एलिफेंट की पूरी फैमिली आ गई है रहने, राइट right? अभी जो बच्चा है, चाइल्ड है, ही इज़ रेडी टू कीप अ बेबी एलिफेंट, बट वॉट इफ इट कम्स अलॉन्ग विथ हिज फैमिली, तो अभी उनका घर तो फिर छोटा पड़ जाएगा, है ना, अभी वो मम्मी को तो गैराज में रखेंगे और जो बेबी एलिफेंट है उसको वो चाइल्ड जो है वो अपने घर अपने रूम में रख लेगा, लेकिन अगर उसके फादर भी आ जाते हैं देन वेयर वुड दे कीप हिम, राइट, सो मम्मी वुड बी, मम्मी वोंट बी अलाउिंग टू कीप एलिफेंट्स फादर ओवर देयर, वो उसको रुकने शायद नहीं देंगे क्योंकि घर में फिर जगह ही नहीं बचेगी, है ना, अगर पूरा घर एलिफेंट से भर जाएगा तो वो लोग कहाँ रहेंगे, सो दैट इज़ ऑल्सो राइट कि मम्मी शायद मना भी कर दे एलिफेंट के फादर को रखने के लिए. सो स्टूडेंट्स आई होप कि आपको ये पोएम समझ में आ गई है एंड आई होप कि आपको ये पोएम अच्छी लगी एंड यू एन्जॉयड दिस पोएम. इफ़ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी इन द लाइव क्लास. ओके नाउ वी आर गोइंग टू सी सम क्वेश्चन आंसर्स विच आर रिलेटेड टू दिस पोएम. ओके सो लेट्स सी द क्वेश्चन आंसर्स. सो स्टूडेंट्स हियर देर आर सम क्वेश्चंस which you need to write it down in your notebook. Okay, I would be sending you the PDF for the same. Let's see first question. What kind of a place is our world? What do you think, students? Hamara world jo hai, wo kaisi jagah hai? What do you think? Poem mein kya kaha gaya hai? What is the poet saying? Yes, our world is a crowded place. Right? Our world is a crowded place. Okay, let's see question number two. Why do elephants take up space? What do you think? Elephant itni jagah kyun lete hai? Why do they take up so much of space? Because they are huge in size and they are considered to be the largest animal on the land. Right? Jaise maine aapko bataya tha. Elephants take up space because they are huge in size. Now let's see question number three. What is the child willing to do to make a difference in this crowded world? So what is child willing? Willing means he is ready to do, right? What he is ready to do to make a difference in this crowded world. To make a difference in this crowded world ka matlab hai ki shayad agar wo elephant ko apne paas rakhega to thodi jo crowd hai, right? The world is considered to be crowded place. So usme se thoda sa crowd kam ho jayega, right? That is the reason that the child is willing to do something. And what is that? The child is willing to share his room and meals with the elephants to make a difference in this crowded world. So the child is ready to share his room. अपना room share करने को ready है और अपने जो meals है, meals मतलब food. Right? The child is ready to share his room and meals with the elephant to make a difference in this crowded world. Okay, now let's see question number four. Okay, what will the child's father not mind and why? Right, अभी कुछ जो child है वो baby elephant को रखने के लिए ready है, लेकिन फिर उसने क्या सोचा कि what if the baby elephant comes along with his mother? तो उसके जो father है he would not mind to provide room in his garage if the elephant's mother comes over. Comes over means comes along to stay along with the baby elephant. Okay, so the child's father would not mind, matlab unko koi problem nahi hoga, he won't have a trouble to provide room in his garage. Garage means jahan par cars rakhi jati hai, right, jo cars ke liye jagah hoti hai wahan par wo elephant ko rehne denge, jo elephant ki mummy hai, right, elephant's mother. अगर वो रहने आ जाती है देन माई फादर वुड प्रोवाइड स्पेस इन द गैरेज बिकॉज ही इज़ अ काइंड हार्टेड पर्सन. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि उसके फादर जो है वो काइंड हार्टेड पर्सन है, जेनरस है, एंड ही माइट लव द एनिमल्स, दैट्स वाई ही इज़ ओके टू प्रोवाइड द स्पेस. नाउ लेट्स सी लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव. आई वंडर वॉट आर मम वुड से. डज द चाइल्ड थिंक हर और हिज मदर वुड बी हैप्पी और एंग्री?
So give the reason for your answer. The child thought that his mother would be angry because there was not enough space for elephant's father to be accommodated. So the child thought कि उसकी मम्मी जो है वो गुस्सा हो जाएगी. She might be angry. Why? क्योंकि उनके घर में इतनी स्पेस नहीं है कि वो एलिफेंट के फादर को भी रहने दे. एकोमोडेट करना मीन्स टू गिव स्पेस टू लिव. ठीक है, टू गिव स्पेस, किसी को स्पेस देना. सो दैट वॉज नॉट पॉसिबल, इट वॉज नॉट पॉसिबल एंड दैट्स वाई द चाइल्ड्स मदर वुड बी एंग्री. क्योंकि उन्होंने सिर्फ बेबी एलिफेंट को रखने के लिए शायद हाँ बोला हो, है ना. लेकिन फिर उसकी मम्मी भी आ गई, उसको गैरेज में रखेंगे वो लोग. लेकिन फिर पापा आ जाएंगे तो कहाँ रखेंगे, उसके फादर को रखने की तो कोई जगह ही नहीं है. एंड दैट्स वाई इफ़ द एलिफेंट्स फादर वुड कम, हर और हिज मदर, मतलब जो चाइल्ड है उसकी मम्मी जो है, शी वोंट अलाउ द एलिफेंट्स फादर टू स्टे ओवर अलॉन्ग विद द बेबी एलिफेंट एंड मदर, राइट. सो स्टूडेंट्स, आई होप कि आपको ये क्वेश्चन आंसर्स समझ में आ गए हैं. And I would be sending you the PDF for the same. You have to write down the question answers in your notebook. And if you have any doubt, please let me know in the live class. Thank you.